न्यूट्रल बाइक और हम स्टार्ट करते हैं। ये चेक करो भाई, ये हमने लगा रखा है इसमें डीबी किलर। और अभी वेल्डिंग की दुकान पे हम इस टाइम। और ये देखो भाई जवाब के चेक। हाय गाइस, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। और हम आज आए अपनी बाइक मॉडिफाइड करने। ये देखो चेक करो भाई, ये सिलेंडर हमने कटवा देना है और यहाँ पे वेल्डिंग होएगा एग्जॉस्ट। चेक करो गाइस, हमने एग्जॉस्ट अब उतार लिया है। और ये देखो भाई, एग्जॉस्ट का कप फिट कर रहे हैं, इसमें एग्जॉस्ट फिट होता है। ये चेक करो गाइस, अंदर आग कैसे जल रही है। गाइस, अभी हो रही है हमारी गैस वेल्डिंग और इसके बाद होगी हमारी दूसरी वेल्डिंग जो आम वेल्डिंग होती है, आर्क वेल्डिंग। ये स्टार्ट हो चुकी है हमारी आर्क वेल्डिंग। चेक करो गाइस। चेक करो गाइस, ये सिलेंसर है और ये बेल्ट हुआ सारा। और ये हमने सेकंड हैंड लिया सिलेंसर। और अभी बाकी चेक करते हैं। ये अंकल कर रहे हैं हमारी वेल्डिंग तो जितने मर्जी लाई जाओ। और बाकी चेक करते हैं गाइस। पूरी वीडियो दिखाएगा गाइस हम क्या होता है क्या नहीं होता है। खो देखते हैं फिर क्या मिलते हैं तुम्हें। चेक करो गाइस, ये हमने खोल लिया और ये देखो गाइस, हम सिलेंडर की पाइप काटने लगे हैं। हमें इस पाइप पूरा सिलेंसर लेना पड़ा, पाइप इसके एक्स्ट्रा मिलती नहीं, तो ये हमें सिलेंसर पड़ा 1000 का। चेक करो भाई, अंकल काट रहे हैं। ये पाइप इसमें डाल देगी एग्जॉस्ट वाली पाइप है। गैस, ये पाइप काट लिया हमने यार दोस्त की। अब इसको ये देखो, ये दोनों जुड़ेगी और इसको हमने उधर लगा दी है एग्जॉस्ट पाइप को। तो वो चेक करो भाई, दिखाते हैं आपको। वो चेक करो, नीचे दिख गया भाई। ये वैसे चेक करो, ये देखो भाई जैसे कटी हुई है, इधर डाल देगी वाली पाइप और ऐसे एग्जॉस्ट आ गया। गाइस चेक करो, ये हमारा लग चुका है एक्रापोविक। ये चेक करो, ये लग गया हमारा बैंड। और ये हम अभी जाके देखते हैं, वॉशिंग करवाएंगे। हो गया हो गया। गाइस, ये होगी हमारी न्यूट्रल बाइक और हम स्टार्ट करते हैं। ये चेक करो भाई, ये हमने लगा रखा है इसमें डीबी किलर। और अभी वेल्डिंग की दुकान पे हम इस टाइम। और ये देखो भाई जवाब के चेक। बाकी बाद में दिखाते हैं। और इधर चेक करो, हम स्टैंड के नीचे लगवाने लगे हैं ये।